मेरे सामान निकाल चुके थे तो देखे थोड़ा सा और बाकी था। ये गिप्पी भी एक पेटी लिए थी तो कस्टमर बहुत ज़्यादा गिप्पी मांगते गए, मैं जल्दी से सामान अपने R15 में बांधा और सब सामान रख के साइकिल पे टांग के चल दिए घर। दुकान पे घर जा रहा हूँ तो गाइस देख रहे मौसम और धूप बहुत, मौसम भी अच्छी लग रहा है मगर धूप बहुत तगड़ी है। गर्मी बहुत भयंकर लग रहा था गाइस यार, बहुत गर्मी लग रही थी क्योंकि पानी बरसा था, उमस छूट रही थी। तो मैं यहाँ पे दुकान पर आ गया तो देखिए शटर बंद करके गए थे, मैं दुकान खोला और सामान अंदर रख दिया। तो यार गाइस बहुत तगड़ी, तो आऊँगा भी नहा धोकर सामान रखने के लिए दुकान दोबारा